स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में देखिए हमारे पास रखी हुई है माइक्रोटेक B6 की पीसीबी। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो है, जैसे ही हम इसे पीसीबी को बैटरी से कनेक्ट करते हैं पीसीबी हमारी बीप साउंड करने लगती है। लगातार ये बीप करती है। पीसीबी के अंदर कोई भी इंडिकेशन जो डिस्प्ले पैनल है ये नहीं आता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर हमारे पास जिस कस्टमर ने पीसीबी दी है उन्होंने इसका माइक्रो चेंज करके देख लिया है, उन्हें शायद नॉलेज हो इस बारे में। और दूसरा क्या है कि क्रिस्टल पे हमें सोल्डर लगा नज़र आ रहा है। इसका मतलब है कि काफ़ी हद तक उन्होंने रिपेयरिंग की कोशिश की है लेकिन सक्सेस नहीं हो पाए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ 2-3 ऐसे टिप्स देने वाला हूं ताकि आप इस पीसीबी के अंदर रिपेयरिंग करने अगर इस फॉल्ट के ऊपर बैठे तो आप आसानी से इसे रिपेयर कर पाएँ। तो सबसे पहले देखिए माइक्रो चेंज कर ली है तो माइक्रो हमारा इसके अंदर ठीक होगा। क्रिस्टल के ऊपर सोल्डरिंग की हुई है, मतलब क्रिस्टल गर्म करके भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ। कई बार क्या होता है कि क्रिस्टल हीट करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है जब क्रिस्टल के अंदर प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर प्रॉब्लम हो कहाँ से सकती है। इसके लिए मैंने एक दूसरी पीसीबी बिल्कुल सेम रखी हुई है। ये आपका 3 स्टेप में सॉल्व होता है। सबसे पहले जो है, अगर आपका क्रिस्टल ख़राब हो जाए तो भी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। क्रिस्टल की यहाँ पर 2 लैग हैं, ये जो आप देख रहे हो, इसके पीछे ये 2 प्रिंट आए हुए हैं और इस जगह जो है वो 2 पीएफ लगे हुए हैं। अगर इनकी मैं आपको वैल्यू बताऊँ तो C9 और C15 की लोकेशन पर दोनों पीएफ हैं। अगर इन दोनों पीएफ में से कोई सा पीएफ आपका ख़राब हो जाए या फिर लीक हो जाए, लीक होने का मतलब क्या है कि आपका पीएफ ओपन ना हो, केवल लीक हो जाए, उसकी वैल्यू जो है वो शिफ्ट हो जाए, तब ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकती है। दूसरी बात, अगर ये पीएफ आपका ओपन हो जाएगा, किसी वजह से ओपन हो गया, तो आपका पीसीबी ओके चलेगा। क्योंकि अगर दोनों पीएफ आप बाहर भी निकाल कर रख दोगे तो पीसीबी आपका ठीक काम करेगा। मैं आपको कोई भी इसकी वीडियो के अंदर गलत चीज़ नहीं बताऊंगा कि ये चेंज कर दीजिए, आप वो चेंज कर दीजिए। हम मल्टीमीटर से थोड़ा कंपेयर करेंगे और कंपेयर करने के बाद सॉल्यूशन लेंगे, इसका निर्णय लेंगे कि क्या हो सकता है। देखिए क्रिस्टल के ऊपर सोल्डरिंग की हुई है तो काफ़ी हद तक शक जो है वो हमारा क्रिस्टल पर है। लेकिन उससे पहले हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर क्रिस्टल के पास में जो मैंने आपको 2 पीएफ बताए हैं, इन पीएफ की एक बार जो ओके पीसीबी रखी हुई है, इसके अंदर हालांकि ड्राई वोल्टेज का फॉल्ट है तो वो हमारा एक अलग सेक्शन हो गया। ये पीसीबी ऑन हो रही है बाकायदा, तो इसलिए हम क्या है कि इसके पीएफ की रीडिंग चेक कर लेंगे एक बार। C9 की अगर मैं रीडिंग चेक कर रहा हूँ मल्टीमीटर से तो लगभग 705 या 707 के समथिंग आ रही है। C15 की अगर हम रीडिंग चेक कर रहे हैं तो ये आ रही है लगभग हमारा 697। दोनों अगर हम देख रहे हैं तो लगभग 700 के आसपास रीडिंग है। तो एक बार क्या है कि हम C9 पर चेक करते हैं, मैं आपको इसके बाद फॉल्ट से भी रूबरू कराऊंगा। यहाँ पर जो रीडिंग आई वो हमारी आकर चली गई। दूसरा हम C15 पर देखते हैं तो इसके ऊपर जो है वो हमारी रीडिंग आई लगभग 1941 के समथिंग। तो कुल मिलाकर रीडिंग जो आ रही है वो हमारी ओके टेस्टेड पीसीबी काफ़ी डिफरेंट आ रही है। तो हम सीधा नहीं कह सकते कि पीएफ हमारा शॉर्ट हो। इसके लिए हम क्या करेंगे कि क्रिस्टल निकाल के चेक करेंगे हम। तो अब मैं क्या करूँगा कि एक बार पीसीबी को आपको चेक कराऊँगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जिन्हें वीडियो के ऊपर थोड़ा शक हो जाता है, तो उनके लिए केवल ये मैं काम कर रहा हूँ। बाकी जो हमारे रेगुलर कस्टमर हैं, हमारी वीडियो देखते हैं, तो उन्हें पता है कि कोई भी फेक वीडियो जैसा काम हमारे चैनल के ऊपर नहीं होता है। यहाँ पर देखिए मैं पीसीबी ऑन करता हूँ, ये मैंने लगा दिया है। अभी इसके अंदर कोई इंडिकेशन नहीं है। यहाँ पर स्विच मैंने लगाया हुआ है। अब देखिए मैं स्विच को ऑन करता हूँ, जैसे ही मैंने स्विच ऑन किया तो यहाँ पर किसी तरह का कोई इंडिकेशन नहीं है। और अगर मैं पीसीबी को थोड़ा पास में लाता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक साउंड आया था, बीप साउंड। ये देखिए ये लगातार बीप की आवाज़ कर रही है, अगर आप ध्यान से सुन पा रहे हो तो इसमें एक हल्का सा साउंड है। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, तो केवल इस तरह का साउंड है, ये इसके अंदर प्रॉब्लम है। जबकि माइक्रो मैंने आपसे कहा है कि नहीं लगाकर देख लीजिए, आपको लग भी रहा होगा। तो अब हम क्या करते हैं कि इसके पीछे जो ये हमारा क्रिस्टल लगा हुआ है, हालांकि क्रिस्टल पर कोई काम नहीं हुआ है, ऊपर से ही सोल्डरिंग की गई है। एक बार इस क्रिस्टल को हम निकाल देते हैं। जो भी कर रहे हैं आपके सामने कर रहे हैं, तो ये क्रिस्टल हम निकालते हैं। ये क्रिस्टल मैंने आपका निकाल दिया। क्रिस्टल हमारा यहाँ आ गया है। एक बार चेक करके देख लेते हैं कि जो हमारे पीएफ थे कुछ वैल्यू में सुधार हुआ है या फिर अभी भी सेम है। नहीं हुआ, आपको आज बिल्कुल कंप्लीट बता के जाऊँगा कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आखिर है क्या। C9 पर चेक करते हैं
तो वैल्यू जो है वो अभी भी हमारी 1900 के समथिंग आकर चली गई, ये भी हमारी आकर चली गई। अब हम क्या करते हैं कि एक बार एक क्रिस्टल चेंज करते हैं। जो 2000 इसकी वैल्यू आ रही थी, इस क्रिस्टल को हम चेंज करते हैं। इसके अंदर आपका 20,000 मेगाहर्ट्ज का क्रिस्टल लगता है। देखिए डिसोल्डर पंप से जो है मैंने क्रिस्टल का जो पॉइंट है वो क्लीन कर लिया है। अब क्या है कि इसी पीसीबी के अंदर से क्रिस्टल में एक बार निकाल लेता हूँ, क्योंकि ओके टेस्टेड पीसीबी है, क्रिस्टल इसका ठीक होगा। चेक करने के लिए हम ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हमने इसका क्रिस्टल लिया, यहाँ पर क्रिस्टल आप देखिए, इसके ऊपर मैं आपको दिखा भी रहा हूँ कि इसके ऊपर जो वैल्यू लिखी होती है वो आपका 20,000 लिखा हुआ है, आप पहचान सकते हैं। ये पीसीबी हमने साइड कर दी। अब क्रिस्टल का लगाने का भी तरीका बता देता हूँ। ये जो 20,000 आपका लिखा हुआ है, आप यहाँ पर देखिए, ये जिधर हमारा 20,000 लिखा हुआ है ये ऊपर की ओर आना चाहिए। इसे आप ऊपर लगा दें, अगर उल्टा भी लगाओगे तो चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो लिखा हुआ है इसे आप ऊपर की ओर करके लगा दें। ये देखिए, ये मैंने क्रिस्टल लगा दिया है। अब एक बार हम जो पीएफ की वैल्यू है फिर से चेक कर लेते हैं, हो सकता है पीएफ में ही प्रॉब्लम हो, क्योंकि कंफर्म नहीं है। बाकी स्टेप यही है। तो देखिए 1500 के समथिंग रीडिंग आई और चली गई। अब एक बार हम पीसीबी को ऑन करके देख लेते हैं, पीसीबी में कोई सुधार हुआ या नहीं हुआ। नहीं हुआ होगा तो उसके बाद हम ये जो पीएफ है इनकी एक एक लेग ओपन करेंगे। देखिए अभी भी कोई सुधार पीसीबी के अंदर नहीं है। यहाँ पर स्विच हमने ऑन कर रखा है और इसके अंदर कोई सुधार नहीं है। इसका मतलब हम श्योर हो गए हैं। अब हमने 2 स्टेप फॉलो कर लिए। माइक्रो सही है, चेंज करके देख लिया गया है। क्रिस्टल सही है, क्रिस्टल भी चेंज करके देख लिया गया है। और यहाँ पर देखिए अब जो है वो पूरा साउंड आने लगा है और सामने कोई भी डिस्प्ले नहीं है। पीएफ जो है इसका फॉल्ट हो सकता है। तो एक बार पीएफ को हम ओपन करेंगे। C9 ओपन करते हैं। अगर आप इसे नहीं भी लगाओगे तो भी आपका पीसीबी चलेगा। यहाँ पर आप देखते हैं, देखिए अभी भी कोई इंडिकेशन नहीं आया है। यहाँ अगर मैं ऑन ऑफ भी कर रहा हूँ तो कोई यूपीएस की भी एलईडी ग्लो नहीं हुई है। जो दूसरा पीएफ है इसे भी ओपन करते हैं। ये दूसरा पीएफ मैंने ओपन कर दिया है और अभी इस समय पीसीबी ऑफ है। अब चेक करते हैं तो देखिए अभी भी कोई इंडिकेशन नहीं है। मतलब पीएफ हमने निकाल दिए हैं, क्रिस्टल चेंज कर लिया है, माइक्रो चेंज कर लिया है, इसके बावजूद हमारी जो पीसीबी है वो ऑन नहीं हो रही है। तो अब हम चेक करते हैं एक बार माइक्रो के ऊपर वोल्टेज। मैंने चेक किए हैं, सारे वोल्टेज ठीक है, लेकिन फिर भी एक बार हम फिर से चेक करते हैं। देखिए मल्टीमीटर मैंने ले लिया है, एक पिन ग्राउंड से कनेक्ट कर लिया है। अब इसे हम ऑन करते हैं तो सेम कंडीशन है अभी भी, आप देख सकते हैं बीप साउंड आया और ये इसका बजर में है। देखिए अभी भी इस पे जिससे हमारा लिखा हुआ है इंडिकेटर ऑन, ये हमारा ग्लो नहीं हुआ है। तो इस कंडीशन में सबसे पहले हमें पिन नंबर 1 पर वोल्टेज चेक कर लेना है। ये हमारा पिन नंबर 1 है, तो 5 वोल्ट आया हुआ है। अब इस पर हम चेक करते हैं पिन नंबर 20। मैंने इसके ऊपर हाथ रख लिया है। पिन नंबर 20 पर चेक करते हैं। 15, 16, 17, 18, 19, 20। तो 20 के ऊपर भी पूरे 5 वोल्ट की सप्लाई जो है वो आई हुई है, लेकिन पीसीबी के अंदर ये प्रॉब्लम है। पिन नंबर 26 इसकी स्विच की सप्लाई होती है, इसके ऊपर हम चेक कर रहे हैं तो स्विच की सप्लाई देखिए ड्रॉप देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर हमें है लगभग 2 वोल्ट के समथिंग है, जबकि ये जो सप्लाई है ये हमारी होनी चाहिए 5 वोल्ट। तो देखिए R33 की लोकेशन पर एक 10 किलो ओम का रेजिस्टेंस लगता है, इसी से हमारी सप्लाई आती है। यहाँ हमारा 5 वोल्ट है और इधर हमारा 2.4 वोल्ट है। तो ये भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। तो अब हम क्या करेंगे, पिन नंबर 26 पर मल्टीमीटर की एक प्रोब रखेंगे और एक चिमटी की मदद से R33 को हम शॉर्ट करेंगे। शॉर्ट करने से होगा कुछ नहीं, आप बेफिक्र रहें। यहाँ देखिए 5 वोल्ट की सप्लाई तो बन गई है, लेकिन अभी भी कोई इंडिकेशन नहीं आया है। ऐसा भी नहीं है कि माइक्रो ख़राब हो, तो माइक्रो सही है, लेकिन फिर भी ये प्रॉब्लम है। ये देखिए थोड़ा बजर की साउंड में प्रॉब्लम अंतर आता है, बाकी कुछ नहीं होता।
तो ऐसे केस में क्या करेंगे, जब सारी चीज़ें हमने करके देख ली हैं तो एक बार माइक्रो की ये जो पिनें हमें लग रही हैं इधर से, देखिए वैसे तो हमें सारी चीज़ें ठीक लग रही हैं यहाँ, लेकिन एक बार पिन नंबर 1 और पिन नंबर 2 को देखने में लग रहा है कि इसके बीच में जैसे कोई चीज़ आई हो। तो हम इसे एक बार चिमटी से हटाते हैं, बीच में साफ़ करते हैं, क्योंकि रीसेट पिन की अगर वोल्टेज ख़राब हो जाए तो भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। अगर रीसेट पिन के वोल्टेज आपके बिगड़ जाएँ, अलग हो जाए, तो मैंने आपसे कहा था कि पीसीबी के अंदर कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। एक बार पीसीबी ये जो माइक्रो है इसे हम अच्छे से सोल्डरिंग कर लेंगे अपनी ओर से और फिर से इसे लगा कर चेक करेंगे। तो एक बार देखिए मैंने बीच की चीज़ें निकाल दी है, एक बार देखते हैं कि होता है या नहीं होता। देखिए इन्वर्टर ऑन की जो एलईडी है वो हमारी जल गई है, और इस बार देखिए जो मैंने किया तो एलईडी हमारी नहीं आई यहाँ पे, ये भी बात है। तो इसका मतलब हम समझ गए हैं कि कहीं ना कहीं माइक्रो के अंदर लूजिंग होने की वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। ये देखिए मैंने ऑफ किया तो इंडिकेटर जो है इन्वर्टर ऑन का वो ब्लिंक करा, और ये ब्लिंक कर रहा है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। तो ये पिने जो हैं ये शायद इनकी प्रॉब्लम हो। अब एक बार इसकी ड्राई वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा मल्टीमीटर हमने ग्राउंड से कनेक्ट किया, पॉजिटिव साइड जो है वो लगभग 12 वोल्ट की सप्लाई बन रही है। कंफर्म करने के लिए मल्टीमीटर को एसी वोल्ट पर सेट करेंगे और ड्रेन हीटसिंक पर रखकर चेक कर लेंगे। तो इसके अंदर देखिए ड्राई वोल्टेज नहीं बनी है। अब ड्राई वोल्टेज ना बनने का कारण कुछ अलग हो सकता है कि माइक्रो ने पल्स ही अभी हमारी आउट ना की गई हो, क्योंकि देखिए अभी भी पीसीबी जो है वो हमारा ऑन ऑफ हो रहा है। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं इस सेक्शन में लूजिंग है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। देखिए ऑन बंद हुआ, ये मैंने एक बार उंगली से दबाऊंगा तो शायद ऑन हो जाए लूजिंग होने की वजह से। तो फिर से चेक करते हैं। बाकी एक बार माइक्रो को हम अच्छी तरह से सोल्डरिंग करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे। पीसीबी के अंदर माइक्रो को हमने फिर से रीसोल्डरिंग कर लिया है, और देखने में लग रहा था कि इधर की हमारी 1 या 2 पिनें ऐसी थी जो ठीक से सोल्डरिंग नहीं थी। तो हमने ठीक से सोल्डरिंग कर लिया है, और पिन नंबर 1 और 2 जिस पर हमें पहले भी डाउट था, इसे भी हमने अच्छे से सोल्डरिंग कर लिया है। पीएफ हमने जो है वो अभी हटाए हुए हैं। अब मैं आपको एक बार इसे फिर से चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए पीसीबी मैंने कनेक्ट कर लिया है, स्विच अभी ऑन ऑफ है, तो मैं इसे ऑन करता हूँ। तो इन्वर्टर ऑन की एलईडी जो है वो हमारी ग्लो हो गई है। इसका मतलब है कि पीसीबी के अंदर जो फॉल्ट था वो हमने क्लियर कर लिया है। इसके अंदर 3 स्टेप में ये फॉल्ट आप क्लियर कर सकते हो, तीनों स्टेप को मैंने बता दिया है। सबसे पहले आपको C9, ये देखिए अगर आप इसके ऊपर मल्टीमीटर की प्रोब रखोगे क्रिस्टल की पिन पे, तो ये पीसीबी में कुछ इस तरह का बिहेव होगा। ये देखिए क्योंकि ये सीधा कनेक्ट होता है क्रिस्टल से। क्रिस्टल ही पूरी पीसीबी के अंदर ओसिलेशन का काम करता है, बाकी ये एक दूसरा टॉपिक है। तो सबसे पहले आप क्रिस्टल की एक लैग ओपन कर दीजिए, अगर नहीं होता है तो उसके बाद क्रिस्टल को चेंज कर लीजिए, और फिर भी सॉल्यूशन ना हो तो माइक्रो को चेंज कर दीजिए। आपका जो फॉल्ट है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। इस तरह से आप इस पीसीबी को बड़ी ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। पहले हमने इसके अंदर जब चेक किया था तो ड्राइव भी वोल्टेज हमारे नहीं बने थे। अब एक बार ड्राइव वोल्टेज के ऊपर हम देख लेते हैं। तो ये देखिए डीसी में करता हूँ, तो इस पर लगभग 13 वोल्ट है इस चैनल पे हमारा, और इस चैनल पर भी 13 वोल्ट है। इधर हमारा चेक करते हैं, ड्रेन साइड पे काफ़ी सावधानी चेक करना होता है। तो ये 4 वोल्ट है हमारा, और इस पर भी हमारा 4 वोल्ट होगा। यहाँ देखिए इस चैनल पर भी हमारा 4 वोल्ट के समथिंग है। तो ड्राइव वोल्टेज जो है वो इसके अंदर बूस्ट हो गई है। पीसीबी के अंदर जो फॉल्ट था वो हमने क्लियर कर लिया है, और आपके साथ भी काफ़ी अच्छे से शेयर करने की कोशिश की है। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, और ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर से कर लेना।